शरद पूर्णिमा, रास की रजनी। चांदनी ने अपनी सारी स्वैतिमा बिखेर दी है। वृंदावन की गलियां अब अमृत की तरह दमक रही हैं। कदम्ब के सघन वृक्षों की छांव में मुरली की स्वर लहरियां धीरे धीरे उठ रही हैं। जैसे कोई हृदय अपनी अनकही धड़कन को सुन रहा हो। कान्हा बोले, राधे, इस निस्तब्धता को महसूस करो। यह वही मौन है जिसमें प्रेम सांस लेता है, जहाँ हर स्वर, हर फुसफुसाहट, हर मुस्कान एक दिव्य गाथा बन जाती है। राधा मुस्कुराई, कान्हा, जब तुम्हारी मुरली की तान में यह मौन बंध जाता है तो शब्दों की क्या जरूरत। मुरली की तान अब और गहरी होती जा रही है। गोपियाँ थिरक उठती हैं और आकाश झर रहा है चांदनी के मोती जैसी बूंदों से। हर पत्ते पर ओस दमक रही है, हर हवा की सरसराहट प्रेम की गूंज लिए हुए है। राधा ने धीरे से पूछा, कान्हा, यह रास केवल नृत्य ही है या कुछ और भी? कान्हा हंसे। उनकी हंसी में चंचलता और शाश्वतता दोनों थी। नहीं राधे, यह केवल नृत्य नहीं, यह आत्मा का संयोग है, जहाँ देह भुला दी जाती है और प्रेम स्वयं परमेश्वर बन जाता है। राधा की दृष्टि झुकी, लालिमा और लाज में भीगती हुई, जैसे चांद की किरणें दुधिया नदी में उतरती हों। राधा बोली, तुम्हारी आँखों में जो विरह है वही मेरा संपूर्ण जीवन है कान्हा। कान्हा उत्तर देते हैं, और तुम्हारी मौन मुस्कान वही मेरा ब्रह्म है। हर झंकार, हर कदम तुमसे ही संगीत पाता है। रास चलता रहा, घुंघरुओं की झंकार से जैसे समय का ताल जुड़ गया हो। चांद मुस्कुराया, सितारे नतमस्तक हुए और हवा भी थम गई, क्योंकि वह देख रही थी देवत्व का वह क्षण जहाँ प्रेम और भक्ति एक हो गए थे। कान्हा ने राधा का हाथ थामा। राधे, यह रात शाश्वत है। जितनी मेरी मुरली उतनी ही तुम। मैं जहाँ भी रहूँगा सुर तुम्हारा होगा। राधा की पलकों से झरती चांदनी बोली, और मैं जहाँ भी रहूँगी वहाँ गूंजेगी तुम्हारी बांसुरी की तान। धीरे धीरे रास थमा, पर उस मौन में भी संगीत था, उस दूरी में भी मिलन। शरद की वह रात्रि अब भी ब्रज की मिट्टी में जीवित है। हर बार जब कोई मन प्रेम में उतरता है, वहाँ वही चांद उगता है, वही मुरली गूंजती है और वही राधा मुस्कुरा उठती है। मधु शुभम पांडे, सृजन फिर से। साथियों, कविता अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। राधे राधे, राधे कृष्णा।